पेलिकन एक बड़ा और दिलचस्प पक्षी है जिसे उसकी लंबी चोंच और गले की थैली पाउच के लिए जाना जाता है। यह थैली मछलियां पकड़ने और पानी छानने के काम आती है। पेलिकन मुख्य रूप से पानी के पास जैसे झीलों, समुद्रों और नदियों के किनारे पाए जाते हैं। ये पक्षी बहुत अच्छे तैराक होते हैं और अक्सर झुंड में मछलियां पकड़ते हैं। पेलिकन की चोंच दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी चोंचों में से एक होती है। यह पक्षी उड़ते समय वी आकार में उड़ान भरते हैं जिससे उन्हें थकान कम होती है। पेलिकन अपने गले की थैली में लगभग 3 लीटर पानी या भोजन जमा कर सकता है। यह पक्षी शांत स्वभाव का होता है और कई देशों में सामूहिकता और सहयोग का प्रतीक माना जाता है। दुनिया में पेलिकन की 8 प्रजातियां पाई जाती हैं।